देखिए कि हवाएं बहुत तेज़ चल रही है, मौसम ख़राब हो रहा है थोड़ा सा। और ये मंदिर का नज़ारा देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, ये कितना प्यारा लग रहा है। सूर्य नारायण मंदिर के सर पे हैं। और थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ, ये देखिए है ना अद्भुत। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। आप अपने कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा।